हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंदी। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। भिड़ो। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय। गोलमाल है भाई, सब गोलमाल है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। A few moments later. ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली मार साले का खोपड़ी तोड़ साले।